माशाल्लाह आज एक 4-5 बैठे हैं। इसमें से ये नग बड़ा है, 4.5 का एक है और ये 3.25-3.5 तक है। माशाल्लाह ये भी जबरदस्त है। ये एक है, ये भी माशाल्लाह 1 किलो तक है। ये है जंबो पीस, जंबो देखो कैसा है माल, नया पानी, राड़े पानी का माल है, लाल पानी का। लाल पानी का।